1500 बोतल कफ सिरप जबत होईची 3 जण अटक। सुवर्णपुर फुलाचरा निकटरू एक परिबा बोझेई गाड़ी और एक कारु विपुल परिमाण कफ सिरप बोतल जबत होईची पुलिस। सुबलापटू एक कार कफ सिरप धरी वीर महाराजपुर आसुथिबा बेले पुलिस चेकिंग करथिला। आ कारु 600 बोतल और पिकअप वैन रु 900 बोतल कफ सिरप जबत होईची। वीर महाराजपुर पुलिस 3 जण को अटक रखी तदंत जारी रखिছে। दधिबामन नायक आम सहित जोड़ी होती अधिक सूचना देवाई 3 जण जेहेतु अटक रही एवं ये चित्र आप देखुं कफ सिरप कि भाव जबत कर परिबा बोझे गाड़ी आउ कारु अभिनव उपाय माने नौछंती आउ ए दृश्य आप देखुं सुवर्णपुर फुलचरा निकटरू पुलिस जबत करिछि। आउ क्यों क्यों माने सबुरे सामिल रही अधिक तदंत जारी रखी 3 जण को अटक रखी वर्तमान वीर महाराजपुर पुलिस पचरा उचरा जारी रखी। 1500 बोतल कफ सिरप जहाँ जबत करा जायथिबा सूचना रही। एमाने एभली भाबे अभिनव उपाय परिबा बोझी जो गाड़ी रही से नौतले आ गोटे कार मध्य रही जो कि कफ सिरप नहीं एमाने जाउतले ए 3 जण। तेणु एमानंकर सहित आउ क्यों मानकर संपृक्ति रोचे ए सब कारबार ताकु नहीं बड़ प्रश्नवाची रही तदंत जारी रही। दधिबामन रोचंती दधिबामन कौन सूचना अधिक रोचे खबर को नहीं देखो प्रियंका आज जो कफ सिरप जबत होती कटक अंचल रु बलांगीर अंचल को जाऊा जहाँ प्राथमिक तदंत पुलिस जना पड़ी ए घटना रे 3 जन को पुलिस अटक रखी जहाँ जना पड़ी से सुवर्णपुर जिलार 2 जन व्यक्ति आउ जड़े बाहर जिलार होता जना पड़ी से देखिथिबे जो कफ सिरप चालानकारी गुड़िक से किपरि भाव से चालान कर परिबा बोझेई गाड़ी रे गोटे कफ सिरप चालान होतला एवं ताको एस्कॉर्ट करतुबा आ गोटे कार रे मध्य कफ सिरप भर्ती होइतला। 2 गोटी जो एक पिकअप गाड़ी रे 900 बोतल कफ सिरप और कार भितरु 600 बोतल कफ सिरप को जबत करिछि वीर महाराजपुर पुलिस। जेते बेले विश्वस्त सूत्ररु खबर पाइतला वीर महाराजपुर पुलिस कफ सिरप चालान होतवार तेबे हरिहर जोरर फुलचरा निकट रे से विश्वस्त सूत्ररु खबर पाई जे गाड़ी को अटकाइतिला 2 गोटी गाड़ी को अटकाइबा परे जो परिबा बोझेई गाड़ीर जो विभिन्न डाला गुड़िक रही से सब को दधिबामन खबर पर नजर रखितांतु परवर्ती समय अपडेट नबा पई पुणी आपन निकट को आसीबो। सोनपुर प्रतिनिधि दधिबामन नायक अधिक सूचना दउतले खबर को।